हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल पेट टिप्स इंडिया में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आ गई हूँ मेरे छत के ऊपर क्योंकि मैं कुछ केजेस के बारे में आप लोगों के साथ इंफॉर्मेशन शेयर करूँगी मेरे केजेस के बारे में एंड मैं कुछ दिखाऊंगी, समझाऊंगी ताकि मेरे वीडियोस को जो है देख के आप लोगों को प्रॉब्लम ना हो। कोई भी मैं प्रोग्रेस आप लोगों के साथ शेयर करूँ तो भी आप लोगों को प्रॉब्लम ना हो, क्योंकि बहुत सारी मैं मटकी में दिखाती हूँ लेकिन कौन सी मटकी कौन सा पेड़ है वो आप लोगों को समझ में नहीं आता। इसलिए मैं समझाने के लिए ये वीडियो आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ क्योंकि आप लोग भी मेरे फैमिली मेम्बर हो, क्योंकि मेरे यूट्यूब में 75 फैमिली मेम्बर ऑलरेडी हो चुके हैं। सो इसके लिए मैं बहुत बहुत हैप्पी हूँ फ्रेंड्स। तो प्लीज़ मुझसे ऐसे ही जुड़े रहिए और जो फ्रेंड्स मुझे अभी भी सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल एंड सपोर्ट मी। तो चलिए मैं आप लोगों के साथ वो वीडियो शेयर करती हूँ। तब तक के लिए बाय फ्रेंड्स। सबसे पहले फ्रेंड्स मैं ये एक पेपर कटिंग कर लिया है स्क्वायर करके। उसके बाद उसके ऊपर हुक सिस्टम कर रही हूँ। आप लोगों के सामने आप देख सकते हो तार का जो टुकड़ा है मैंने कट कर लिया है छोटे छोटे साइजेस में। उसको मैं पेपर कटिंग के अंदर घुसा के सिक्योर कर दूँगी ताकि वो बाहर ना निकल जाए। अच्छी तरीके से सिक्योर कर देना पड़ेगा। उसके बाद मैं इसको हुक जैसा मैं उसको एंगल दे दूँगी ताकि केज के अंदर मैं उसको लटक सकूँ। और उसके अंदर आप अल्फ़ाबेट भी यूज़ कर सकते हो और लेटर्स भी यूज़ कर सकते हो। मैं नंबर यूज़ कर रही हूँ जैसे कि 1 2 3 4। आप चाहे तो ABCD भी लिख सकते हो आपके हिसाब से। इस तरीके से आप लोगों को करना पड़ेगा। आप सब देख सकते हो फ्रेंड्स, ये मेरा जो न्यू मैंने केज लिया था ये 2 और ये नीचे वाला जो है 3 मैंने केज लिया था और ये जो है मेरा सबसे पुराना वाला केज है। और इस साइड में आप देखो तो मेरा सब केजेस से आप देख सकते हो एंड मैंने सब नंबरिंग कर लिया है। आप देख लीजिए ये मैंने जो सबसे ऊपर वाला केज है इसको 1 नंबर 2 3 4 5 6 और 7 मैंने इसको नहीं किया है क्योंकि इधर पे सब बच्चे रहते हैं। इसका कोई प्रोग्रेस मुझे दिखाना आप लोगों को नहीं पड़ेगा, इसलिए जो 7 है वो मैंने नीचे कर दिया है। 7 8 9 आप देख सकते हो 10 11 12 ठीक है। ये वाला जो केज है इसके अंदर 3 पेयर मैंने रखी हुई है। ये मैंने 13 कर दिया है, इसको मैंने 14 कर दिया है, 15 ये आप देख सकते हो 16 17 एंड 18। सो ये मैंने क्यों किया है क्योंकि मेरा जो नेक्स्ट जो प्रोग्रेस मैं दिखाऊंगी आप लोगों को समझने में आसानी होगा कौन से नंबर के केज में क्या प्रोग्रेस चल रही है फ्रेंड्स। और बहुत सारे मुझे प्रोग्रेस दिखाना है आप लोगों को, इसलिए मैंने सोचा क्यों ना इस तरीके से दिखाओ ताकि आप लोगों को समझने में आसानी हो जाए। तो अगर आप लोगों को समझ में आ गया है तो बहुत अच्छा फ्रेंड्स। और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एंड प्लीज़ सपोर्ट माय चैनल और लाइक कर दीजिए एक वीडियो को। तो तब तक के लिए बाय फ्रेंड्स।